हाय गाइस, डीएल मोटर बाइक में आपका स्वागत है। आज हमारे पास है पल्सर की 150 बाइक, जो कि उसका प्रॉब्लम ये है कि उसकी ये पूरी टाइमिंग चेन खड़ खड़ के आवाज़ करती है। तो हम आपको बताएंगे कि टाइमिंग चेन कैसे डाली जाती है और उसके लिए कितना खर्चा आता है। इसे पहले चालू करके देखते हैं। ऐसा टिक टिक का साउंड आता है दोस्तों उसका। तो हम आपको पूरा वीडियो स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। वीडियो ज़रा सा भी स्किप ना करें, पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, तभी आपके समझ में आ जाएगा कि टाइमिंग चेन को कैसे डाला जाता है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले हम इस ऊपर के हेड के नट को पूरा खोलेंगे। ये 4 स्टड को हम बाहर निकालेंगे और उसके बाद जो छोटे 8 नंबर के बोल्ट आते हैं उसको भी हम पूरे खोल के लेंगे, ताकि हेड की कैप ऊपर निकल के आ जाए। देखिए दोस्तों, हमने ऊपर के सारे नट खोल लिए हैं अभी, और अभी कैप हम खोल रहे हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ, लाइक भी ज़रूर कर दें। और हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि हमें टाइमिंग चेन डालने के लिए हमें 2000 के आसपास उसे खर्चा आ गया है दोस्तों। टाइमिंग चेन पैड, ऑयल और पैकिंग वगैरह पकड़ के 2000 के आसपास आपको खर्चा आ सकता है। थैंक यू दोस्तों।